अगर आप आधी रात को कहीं जा रहे हो और सड़क के गटर का ढक्कन अपने आप हिलने लगे तो वहाँ से तुरंत भाग जाना। अरे भाई भागना क्यों है? और वो गटर का ढक्कन अपने आप कैसे हिलने लगा था? मुझे तो बहुत डर लग रहा है। बेटा वो तुम्हारी मौत है जो बुला रहा है। अरे भाई मजाक कर रहे हो या सच बोल रहे हो? और वो क्या चीज था? रुको बताता हूँ, लेकिन पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, ये कई दिनों से भूखा है और इतने ठंड में इसकी कोई भी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक हार्ट जरूर भेजना। लाखों फरिश्ते आपके परिवार के लिए दुआ करेंगे और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि ये पप्पी बच जाए। जब वो गटर से अचानक निकलता है तभी